हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 12 प्रो 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू चेंज नोटिफिकेशन साउंड। तो गाइस अगर आप नोटिफिकेशन साउंड को चेंज करना चाहते एंड आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड गाइस चेंज नहीं हो रहा है, तो आप कैसे है प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड सेटिंग्स में गाइस आपको नीचे में नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के ऑप्शन पे जाना है। तो गाइस यहाँ पे आपको देखिए नोटिफिकेशन साउंड का ऑप्शन नहीं दिया जाता, तो आप क्या करिएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइएगा एंड नीचे में आपको नोटिफिकेशन साउंड का ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस यहाँ पे आपको देखिए नोटिफिकेशन साउंड में कुछ आपको रिंगटोन्स प्रोवाइड की जाती है, कुछ आपको टोन्स प्रोवाइड की जाती है ओप्पो की तरफ से। तो यहाँ से आप कोई भी एक रिंगटोन्स को सेलेक्ट कर दीजिएगा। तो गाइस आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड चेंज हो जाएगा। तो गाइस इस स्टेप से आप नोटिफिकेशन साउंड को चेंज कर सकते हैं। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।